एवरीवन, वेलकम टू ऑटोटेक। तो आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे एडिफायर का स्पीकर सिस्टम। तो अभी इसको खोलते हैं। काफी अच्छा पैकेजिंग किया है। ये रहा आपका एडिफायर का R1580 MB। ये आपका ब्लूटूथ वर्जन है। ये 1 पेयर आपका बुक्सल स्पीकर है और इसको हम लोग स्टूडियो पर्पज या नियर फील्ड मॉनिटर के हिसाब से भी यूज कर सकते हैं। इसमें आपका स्पीकर का एक पेयर आएगा, फिर इसमें आपका रिमोट रहेगा, फिर आपका स्पीकर केबल RCA ऑडियो केबल रहेगा, RC to RC और यूजर मैनुअल वगैरह है। ये स्पीकर आपका 42 वाट का है। आपको मैं डिस्क्रिप्शन दिखा देता हूँ। तो ये 42 वाट का है सिस्टम, ठीक है। और ये आपका MRP देखिए 10,000 है ये, लेकिन ये आपको 8,000 में मिल जाएगा। पीछे रख लेते हैं। ये आपका पावर केबल है, ये आपका कुछ यूजर मैनुअल गाइड है, ठीक है। और यहाँ पे तो ये आपका RCA केबल है, ये आपका रिमोट है, ये रहा रिमोट। और ये आपका RCA to 3.5 mm और RCA to RCA है। और ये केबल आपका दोनों स्पीकर को कनेक्शन करने के लिए है। तो अभी इसको इसमें ये स्पीकर का ये ग्रे, इसको आप यहाँ पे खोल सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये आपका 4 इंच का ड्राइवर है और जो ट्विटर है आपका ये 13 mm का ट्विटर है, ट्विटर। और ये जो ड्राइवर है इसका ये साइड में जो ये एक्स्ट्रा करके ये रबर से बनाया हुआ है ताकि इसका बेस क्वालिटी काफ़ी अच्छा रहे। ये वॉइस आउटपुट के लिए है। तो इसको हम लोग अभी लगा देते हैं। ये इजीली ओपन और क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। ये लग गया। इसमें आप लोग देख सकते हैं ये आपका जो ऑक्सिलरी इनपुट PC इनपुट है। ये आपका माइक्रोफोन, इसमें वही खास बात है कि 2 आप माइक्रोफोन यूज कर सकते हैं इसको। इसमें उसका वॉल्यूम है, ये स्पीकर का कनेक्टिविटी है और ये आपका पावर का बटन है, ठीक है। और इस तरफ देखेंगे हम लोग, इसमें आपका वॉल्यूम बटन है, ये म्यूजिक का इनपुट का वॉल्यूम है, ठीक है। और ये का माइक का है। और इसको आप दबा के इसको ब्लूटूथ, इसमें जो सिलेक्शन है इनपुट का आप सिलेक्शन कर सकते हैं। तो ये ब्लूटूथ सपोर्ट करता है, तो ये एक खास बात है। तो ये आपका 42 वाट का है, 21 वाट दोनों का है। तो आइए अभी हम लोग इसको कनेक्ट करके इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं। तो अभी हम लोगों ने इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पे आप देखिए ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी में ये एडिफायर R1580 MB है। तो अभी ये कैसे जस्ट गाना देखते हैं हम लोग। क्लैरिटी काफी बढ़िया है।
तो ये साउंड क्वालिटी आप लोग हेडफोन लगा के सुनिएगा ताकि आपको आइडिया मिल जाए। तो ये साइज़ के हिसाब से तो काफ़ी बढ़िया है, जो क्लैरिटी है काफ़ी बढ़िया है, मिड्स आपका लोस वोकल सब कुछ क्लियर है। फिर जो बेस है, बेस का भी क्वालिटी अच्छा है, कोई डिस्टॉर्शन नहीं है। तो बुक सेल्फ के लिए मूवीज़ वगैरह या म्यूज़िक लिसनिंग के लिए तो काफ़ी बढ़िया है ये। और जो नॉर्मल स्पीकर है हम लोग का, तो उसमें सब इंस्ट्रूमेंट का क्लैरिटी इतना नहीं आता है इसमें जितना मिलेगा आप लोगों को। तो अगर आपका बजट 7-8 हज़ार के करीब है तो आप ये ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं म्यूज़िक लिसनिंग के लिए, मूवीज़ वगैरह के लिए। और इसमें आपका ऑडियो प्रोजेक्ट काम के लिए भी आपका नियर फील्ड मॉनिटर के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो क्वालिटी है ये काफ़ी बढ़िया है, ये वुडन फिनिश है, तो इसको वो भी एक प्लस पॉइंट है। तो ये एक छोटा सा रिव्यू और अनबॉक्सिंग है आपका एडिफायर का। तो प्रोफेशनल वर्क्स के लिए तो एडिफायर का काफ़ी आप जो 1280 मॉडल है टी, तो वो काफ़ी पॉपुलर है। तो ये ऑलमोस्ट सेम ही है, ये 1280T और 1280DB के बीच का पकड़ लीजिए। तो फंक्शनलिटी थोड़ा कुछ ज़्यादा है, कम है, तो वैसा टाइप का है इसमें। तो ऑडियो क्वालिटी ऑलमोस्ट 1280 जैसा ही है, वाटेज भी सेम है। साइज उसका 1280 का इससे थोड़ा ज़्यादा है, ज़्यादा नहीं है, आपका 3.5 mm का डिफरेंस है, ज़्यादा नहीं है। और 3.5 सेंटीमीटर का जो वाइड है वो थोड़ा ज़्यादा है इसमें। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे और भी ऐसा वीडियो पाने के लिए। नया नया वीडियो लाते रहेंगे आप लोगों के लिए। थैंक यू।